जितलो વધારે લાંબો સમય obesidad रे એટલું જ વધારે તમારા શરીને નુકસાન કરે ઘણા બધા લોકો અમારા پیشنટ જોઈએ છે કે જે પોતે ચાલી નથી શકતા પોતાનું વજન પોતે નથી ઉતારી શકતા તો આ બધા પ્રોબ્લેમનો સોલ્યુશન માટે આપણે અત્યારે ઇન્ડિયામાં જોઈએ તો ડેડિકેટેડ સેન્ટર્સ છે જો આપણે લેક હતા મે ડોક્ટર રિકિન સાઉ ઓબેસિટી એન્ડ ડાયાબિટીસ સ્પેશિયાલિસ્ટ એન્ડ મેટાબોલિક ડિસઓર્ડર્સ હમ આજ યહાં સિમ્સ હોસ્પિટલ મે ઓબેસિટી એન્ડ વેલનેસ ક્લિનિકા આજ ઇનોગરેશન કર રહે આજ હમ ઇન્ડિયા મે દેખે तो ओबेसिटी में देखें तो इंडिया हमारा थर्ड है वर्ल्ड में आफ्टर यूएस एंड चाइना डायबिटीज़ की बात करें तो वर्ल्ड में इंडिया दूसरा नंबर पर आता है आफ्टर चाइना तो हमें ये नंबर में इंडिया को आगे नहीं बढ़ाना है हमें अच्छी इकोनॉमी बढ़े हमारा यूथ अच्छा रहे आजकल हम चाइल्डहुड ओबेसिटी देखें तो लास्ट थ्री डिकेट्स में फोर टाइम्स बढ़ गया है तो अगर हमारा यूथ ही हेल्दी नहीं रहेगा सभी डायबिटीज़ ओबेसिटी हार्ट डिजीज से पीड़ित रहेंगे तो हमारा देश कैसे आगे बढ़ेगा तो अर्जेंट रिक्वायरमेंट थी हम गुजराती है अहमदाबादी है तो सब में लीड लेते हैं तो अहमदाबाद में फर्स्ट टाइम शुरू करने जा रहा है कंप्लीट ओबेसिटी केयर अंडर लार्जेस्ट टीम ऑफ ओबेसिटी इन वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया जो खास करके कैडर करेगा गुजरात राजस्थान एंड मध्य प्रदेश नया अप्रोच है फर्स्ट टाइम है जिसमें पूरी टीम है जिसमें ओबेसिटी स्पेशलिस्ट है एंडोक्रानोलॉजिस्ट है सर्जन है हमारे साथ गैस्ट्रो स्पेशलिटी है डाइट डिपार्टमेंट फिजियोथेरापी डिपार्टमेंट है और साथ में बिहेवियर थेरापी डिपार्टमेंट तो जब ये सभी डिपार्टमेंट साथ में आते हैं तभी हम ओबेसिटी और उसके सभी कॉम्प्लिकेशंस डायबिटीज हार्ट डिजीज किडनी फेलियर लीवर डिजीज सभी को हम साथ में सॉल्व कर पाते हैं तो ये फर्स्ट टाइम होने जा रहा है आगे बहुत सारा आगे बढ़ना है ये पार्ट में और यही तरह के सेम मॉडल पूरे इंडिया में आगे होने चाहिए ताकि हमारा यूथ हेल्दी रहे हमारा इंडिया आगे बढ़ता रहे थैंक यू